हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम ग्रीनलिंगटस डीएक्स सिरप के बारे में बताने जा रहे हैं। यह सिरप एक बहुत ही बेहतरीन सिरप है खांसी के लिए। बात करें इसका डोज के बारे में तो ये 10 ml सुबह, 10 ml शाम खाना खाने के बाद लेना है। इस सिरप को लेने के बाद आधा घंटा तक पानी नहीं पीना है। खांसी का बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है। आप किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से इसको परचेज़ कर सकते हैं। बात करें इसकी प्राइस की तो ये 138 रुपीज़ में आपकी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से प्राप्त हो जाएगी। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप खांसी के लिए बहुत ही अच्छी है।